ਤਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੋਰ ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਲੇ ਕਰਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਲਿਸਨਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਵਗਤ ਕਰਾਈਏ ਕਿ ਫਾਈਨਲੀ ਦੇਸ਼ ਜੀਤੇਗਾ ਲੋਕ ਜੀਤੇਗੇ ਜਨਤੰਤਰ ਜੀਤੇਗਾ ਭਾਰਤ ਜੀਤੇਗਾ नाकामयाबी आज सामने आ रही है वो अंदरूनी वजहों से भी है और हालांकि उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी का जो इमरजेंस है वो एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है और उसका वो स्वागत करते हैं। लेकिन अहम बात नवीन आज जनार्दन द्विवेदी कर रहे थे, एक तरह से आपको बीजेपी को ये क्रेडिट देना होगा पॉलिटिकल रणनीति के तौर पर नरेंद्र मोदी को प्राइम मिनिस्टर के लिए कैंडिडेट डिक्लेयर करके राज्य में अपने क्षेत्र से डिक्लेयर करके ये चुनाव में कांग्रेस ऐसा पहल कभी नहीं करती है ना आपने किया, लेकिन आपको लगता है कि ये मेरी जीत नहीं है, ये नई दिल्ली विधानसभा के लोगों की जीत है। और मुझे पूरा यकीन है कि फाइनली देश जीतेगा, लोग जीतेंगे, जनतंत्र जीतेगा, भारत जीतेगा। किस तरीके नाल उत्साह नजर आ रहा है तूर साहब लोगों के बीच भी, जिवें एक तरह की विक्ट्री मनिया जा रहा है जिथे एक पास भी अनुमान लगाया जा रहा है भी शायद उन्होंने खाता भी ना खुले पर वो आलमोस्ट जिते करीब करीब आ रहे। तुहानू नहीं लगा भी जे आपां अलबर्टा की जां कैनेडा की पॉलिटिक्स की गल करिए तो सिमिलर काइंड ऑफ मूवमेंट्स इत्थे भी होंदियां सीगियां भी एक बारी च सारा सारा सफाया हो जांदा सीगा ते उत्थे भी आलमोस्ट उस तरह का ਸਫਾਇਆ ਜਿਹਾ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਲਮੋਸਟ ਵੀ ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ ਆ ਕੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੀਲਾ ਦੀਕਸ਼ਿਤ ਸੀਗੇ ਇਹ 15 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੀਗੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਜਾਈਦਾ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਦੀ ਆ ਪਰ ਐਟ ਵਟ ਕਾਸਟ ਰਾਈਟ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਟੀਮਸ ਹੋਈਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਕਾਲੇ ਹੋਏ ਉਹ ਹੋਏ ਤੇ ਲੋਕ ਕਰਪਸ਼ਨ ਤੋਂ ਅੱਕੇ ਪਏ ਨੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਆ ਨਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਕੇਂਦਰੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਆ ਨਾ ਰਾਜਨੀਤੀ ਆ ਉਹਦੇ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੈਂਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਨਤੀਜਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਨਤੀਜਿਆਂ ਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਆਮ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਚਾਰ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਰਾਜਾਂ 'ਚ ਭਾਜਪਾ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਬਣੂਗੀ, ਚਾਂਸਿਸ ਨੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਬਣੂਗੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੀ ਫੀਦੋ ਪ੍ਰੋਕਤਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗੀ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਆ ਕਿ ਭਾਜਪਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਬਣਾ ਲੂਗੀ ਪਰ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਆ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਪੱਕਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਚੱਲੀ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਨੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਿਊਰੋਕਰੈਟਸ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਵਧੀਆ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਉਹ, ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਲੇਟ ਹੋਣ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣ ਜਾਣ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਉਸ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਈਆਈਟੀ ਆਈਐਮਸ ਦੇ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਦਬਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਰਾਈ। ਆਪਣੇ ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟਿੰਗ ਰਾਈਟਸ ਹੁੰਦਾ ਦੇ ਆਰ ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਈਆਈਟੀਸ ਅਤੇ ਆਈਐਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਜੋਰਟੀ ਆ ਲੋਕਲ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਸੀ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲਈ। ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਜਪਾ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਵੀ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਉੱਥੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਚੁਣੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚੁਣੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ 4-0 ਤੇ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਕਿ ਇਹ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਜਿੱਤ ਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਨਾ ਤਾਂ ਭਾਜਪਾ ਵਾਲੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨੇ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲੇ ਮੰਨਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨੇ।
कांग्रेस वाले ये गल मनने तैयार नहीं कि राहुल गांधी की हार आते भाजपा वाले ये गल मनने तैयार नहीं कि यह नरेंद्र मोदी की जित इवन वसुंधरा राजे ने तो कहा भी ये नरेंद्र मोदी का जिदे करके होया पर उस तो पहला मैं दसना चाहूँगा बीजेपी ने जिहड़ियां दिल्ली दी वोटां की गल कर रहे हैं आप साडे नाल कोई ना कोई उन्होंने लोकल नुमाइंदे जिहड़े यंग सिगे साडे वह भी काफ़ी मेहनत करते रहे उन्होंने नाल भी गलबात करांगे पर उस तो पहला आप ब्रेक भी लैनी पर एक बार मैं क्विकली दसांगा भी सीटा का की सिस्टम बनया क्योंकि दिल्ली उत्ते आप ज़्यादा जोर दे रहे बीजेपी जिन्हें कि 32 सीटा लिया सब तो ज़्यादा सीटा उन्होंने मिली तो 9 सीटा जीडिया उन्होंने एक्सट्रा मिली ने पिछली बार इन्हों तो इस वे 9 सीटा का गेन होया उन्होंने नहीं उद्दे एक जे इन्होंने ना जे जे सेंटर के आ रहे हैं ये मैं गल कहनी चाहूँगा जी 32 सीटा ने ना उद्दे तीन अकाली दल दियां ने बीजेपी अलायंस बेसिकली कहना चाहता सानू पर अकाली दल कोई एडी टूटी हुई छवि नहीं है जी बकाऊ अकाली दल आ राइट वो कदे भी किधर जा सकता अलायंस जरूर आ हुण मोदी साहब दी जिन्ना चिर उत्ते रहा तो नाल आ जे इहनां नूं लोड़ पई तां दे आर नॉट पार्ट ऑफ बीजेपी राइट है ना ठीक है ते जिवें तुसीं गल करो नवजोत सिद्धू प्रचार करदे सी उह कहिंदे सी मैं अकाली कैंडीडेटां दे प्रचार नहीं करना हालांकि उत्थे सारी सिख कम्यूनिटी सी मनजिंदर सिंह सिरसा जदों श्रोमणी कमेटी दी चुबटां खड़े सी उन्होंने तो एमएलए बनना ही बनना सी जिन्होंने का प्रभाव पैसा सब कुछ चल रहा सी ते चार सीटा इन्हों मिलिया सी हुण जिहड़ा रौला पऊगा भी जो भाजपा अकाली दल नूं एमपी लई किन्नियां सीटा दिंदी आ क्योंकि बादल साहब भी पहुंचे हुए ने बादल साहब भाजपा नूं 29 सीटा कहना बाजवा 3 सीटा अकाली श्रोमणी अकाली दल दियां ने ठीक है जी सो टोटल 9 जिहड़ियां ने मैं दोनों पार्टियां नूं मिला के सीटा इन्हां मिलिया ने एक्सट्रा 32 टोटल ते आप पार्टी जिन्हों कहते आम आदमी पार्टी झाड़ू जिन्हों का निशान है सो इन्हों 28 सीटा में 28 नवी क्योंकि पार्टी नवी आई तो पहली बार इन्होंने मिली कांग्रेस में सब तो ज़्यादा नुकसान होया जिन्हों कहते भी झाड़ू का जो सब तो व्डा असर होया ना जो कांग्रेस से होया 35 सीटा जो माइनस इन्हों दी हुई ने पिछली बार इन्होंने 43 सीटा सीगियां इस बार सिर्फ 8 सीटा मिली 35 सीटा का इन्होंने लॉस होया तो 2 सीटा जो अदर्स ने पहली बार ज उन्होंने भी 2 का नुकसान होया चार सीटा क्योंकि जो बिहार यूपी तो जो लोग आम मजदूर कब्जा दिल्ली चाहता उन्होंने भी काफी सीटा से प्रभाव है तुम देखा होगा कि जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार भी उत्थे अपना प्रचार कर आए थे एक सीट उन्होंने मिली है एक सीट आजाद उम्मीदवार को मिली है जो आजाद उम्मीदवार है वह प्रभाव भाजपा के नाल जेडीयू का नॉट श्योर के भी वह की करेंगे पर सपोर्ट भाजपा को मिलने की उम्मीद ज्यादा क्योंकि कोई मिनिस्ट्री का लालच देते शायद वो एमएलए भी उत्तों खरीदा जा सके सो पर जिवें तुसीं दस्सिया कि 32 सीटा भाजपा नूं मिली ने जे 2 सीटा वह मिल गई तो 34 सीटा मिली तो जो 35 का अंकड़ा फिर भी टच नहीं हो रहा यानी 50+1 चाहिए तो 36 सीटा चाहदियां ने उन्होंने कांग्रेस की सपोर्ट लेनी जरूरी है हालांकि आम आदमी पार्टी ने तो शरेआम ही कह दिता आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल चाहन तो चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं अच बिल्कुल क्योंकि उन्होंने अनकंडीशनल सपोर्ट कांग्रेस तो मिल गई है 28+8 36 सीटा से उन्होंने बहुमत मिल गया पर जो जे कांग्रेस ने यह उन्होंने सपोर्ट दे दी हालांकि अनकंडीशनल सपोर्ट आ जो 28 दिसंबर वो जाके उत्थे लोक आयुक्ता की ऐलान करेंगे वह इंप्लीमेंट करन दा तो मेरा ख्याल कांग्रेस फिर उन्होंने तो यूनो अपने दादी लीडर बचाने लिए शायद वो सपोर्ट वापस भी खिंच ले बिल्कुल आई थिंक वो करेंगे भी नहीं उन्होंने सपोर्ट सपोर्ट लैके क्योंकि उन्होंने पता भी जो अगे चलेंगे सपोर्ट लैके तो चल नहीं सकते नहीं देखो जो हम उन्होंने नुमाइंदे आए आप उन्होंने गलबात जरूर करांगे क्योंकि इट इज वेरी आई थिंक वॉलंटियर टाइप भी ने साडे वर्गे जिने आम लोग ने क्योंकि दे आर नॉट पार्टी की कोई क्योंकि हाले नवी पार्टी 9 महीने पहला बनी है कोई पार्टी की पॉलिसी आम आदमी ते एक पॉलिटिशियन जिहड़ा हुंदा उह बड़ा फर्क हुंदा नहीं देखो हुण ए देखो गल इह आ भी आम आदमी देखो इंक्लूडिंग अरविंद केजरीवाल ही इज नॉट अ पॉलिटिशियन कोई उन्हां ने पॉलिटिशियन तां नहीं नहीं सीगे मेरा 70 दे विचों जिहड़े 65 बंदे आए जे सी जिहड़े पहली वार इलेक्शन लड़े ने 5 जरूरी आ शायद भाजपा इंडिपेंडेंट पहला खड़े होन जी जे गवर्नमेंट नहीं बनाते ओपोजिशन के बहन ने उन्होंने लिए अगला एक चैलेंज होगा जी पिछले 5-6 महीनों के अगलिया दिया पार्लीमेंट इलेक्शन होनिया ने उस ऐलान करता कि असी वी विल पार्टीसपेट कि सा जो सा प्रभाव आ 370 सीटा दे
370 सीटां दे विचों भी असीं उत्थे शायद उम्मीदवार खड़े करिए। हुण इक जिहड़ी गल उत्थे आ रही है इंडिया दे लई बदकिस्मती दी न्यूज़, उह आ रही है तीजे फ्रंट दी। उह तीजे फ्रंट दी रेस दे विच इह होया कि जिहड़ियां चार जिहड़ियां राज्यां दीआं चोणां होईआं ने इहदे विचों मध्य प्रदेश, राजस्थान ते छत्तीसगढ़ जां दिल्ली भी, इहनां चों दिल्ली इनकलूडिंग दिल्ली, इहनां चों जां भाजपा जां कांग्रेस दी सरकार सीगी ते इहनां दी उह बणनी सी, ये गल सी। पर जो बाकी राज ने जिवें साउदर्न पार्ट ने उन्होंने रीजनल पार्टियां अपनी सरकार भी बनाउंदियां ने ते जो पार्लीमेंट इलैक्शन होंदियां ने उन्हां दी ही गलबात बनती है। एक तीजे फ्रंट जिहड़ा है वह तुहानूं माड़ी खबर क्यों लगती है, मैनूं थोड़ा जिहा इहदे बारे भी क्लीयर करो वी तुसीं किस एंगल नाल सोचदे हो जे तीजा फ्रंट आ जाए, क्योंकि कांग्रेस या बीजेपी इन्हां नूं चंगी तरह अजमाया जा चुका, जिन्हें ये जिन्हों कहते ना सफाई कर सकते थे ना देश की उन्नी करती, इन्होंने पैसे धेले पॉइंट ऑफ व्यू ना जिनी करप्शन फैलानी सी करती। जे कल हूँ अरविंद केजरीवाल जिस तरह एक पार्टी उभरे है, नीतीश कुमार वर्गे जेड़े ने उन्होंने भी बड़ा वधिया बिहार नूं कीता, होर वक्खरे वक्खरे स्टेट च कई होर भी होणगे। नहीं देखो देखो जे जे तां लई स्टेट लैवल पॉलिटिक्स की गल है ना, तो जो सब तो वध जिहड़ा उह कीता इन्होंने डिवेलपमेंट आ उह तां नरेंद्र मोदी ने कीता। हुण गल इह आ वी गुजरात च कीता, अपनी स्टेट च कीता है ना, उह किस कॉस्ट ते कीता, उस कॉस्ट ते कीता कि मुसलमान भाईचारा उन्होंने कदे भी माफ नहीं कर सकता। जी बिल्कुल इह गल सही है, राइट है ना। हुण इह उस केंद्रीय लेवल दे जिहड़े मुसलमान भाईचारे दे नाल नाल मैं चाहांगा जिहड़े ह्यूमैनिटेरियन ने उह नहीं उन्होंने कदे माफ कर सकते, क्योंकि उन्होंने एक इंसानियत का एक ऐसा वैशी नाच उस टाइम पर नचदा करके दिखाया, जिहड़ा बंदा इस लैवल तक जा सकता तो उन्होंने कभी देश का प्रधानमंत्री देखना, जो देख भी जाते हैं तो स्टेबिलिटी आई डोंट थिंक सो भी लोग बिलों एज ए प्रधानमंत्री मानते हैं। देखो वो लीडर से उदो चाहे डायरैक्टली और इनडायरैक्टली जिम्मे मर्जी कोई इनवॉल्वमेंट हो, जिहड़ा उस तो बाद उन्होंने जो रोल प्ले किया ना वो उस दे लई तुहानू जरूरी नहीं कि 100% ही काम करना पैंदा, ज्यादा करना पैंदा विश्वास जितने लई, जिहड़ा कुछ किया वो उस लहर ते नहीं पहुंचे कि वो जिहड़ियां मुसलमानां दीआं भावनावां नूं अपने वल खिच के लगे आउण। दूजे पासे गल करदे आं जे अपने राज्यां दी, हिमाचल प्रदेश विच थोड़ियां जिहियां सीटां, जे एंड के दे विच कल ही उमर जिहड़े अब्दुल्ला ने उन्होंने आंसर दिता, एक तरह का टॉन्ट किया राहुल गांधी नूं, उन्होंने कहा कि जिहड़ियां वड्डियां रैलियां हुंदियां ने उन्होंने जिहड़ियां वोटां जिहड़ी लोकां दी गिणती आ वोटां दे विच ट्रांसलेट नहीं हुंदी, पर कहिंदे जदों छोट रैलियां छोटियां हो जाण ते लोकी ना आउण तां उह वी कोई चंगी न्यूज़ नहीं हुंदी। हालांकि उहदे उन्होंने अपना निशाना नरेंद्र मोदी ते राहुल गांधी दोहां नूं बणाया कि नरेंद्र मोदी दी रैली दे विच बहुत वड्डी गिणती दे विच हुंदी ने, उह वी गुड न्यूज़ नहीं हैगी, बैड न्यूज़ राहुल गांधी लई भी आ। सो पर फिर भी रिगार्डलैस उन्हां कोल दो ही सीटां ने, कोई बड़ा प्रभाव नहीं। जदों गल शुरू करदे आ अपने हलके तों जिवें बिहार, बिहार दे विच रीजनल पार्टी जिवें तुसीं कहा नीतीश कुमार ने, नीतीश कुमार दा प्रभाव आ ते नीतीश कुमार ने अपनी मर्जी नाल सपोर्ट करनी आ, थर्ड फ्रंट नूं भी कर सकदे आ, कांग्रेस नूं भी कर सकदे आ, बीजेपी नूं उन्हें नहीं करनी क्योंकि बीजेपी दी अलायंस तों तोड़ के आए ने, बिल्कुल हुणे तोड़े आ। उदों बाद गल करदे आ यूपी दे विच, यूपी दे विच सब तों वध जोर मुलायम सिंह दा जां मायावती दा, कांग्रेस ते बीजेपी तां नाम मात्र पार्टियां रह गईआं ने, कांग्रेस नूं तां अपनी रायबरेली ते अमेठी दी सीट बचाउण तों बिना उत्थे होर कुछ नहीं है, जे उह बचा जाण उह भी बहुत वधिया, ते बीजेपी दा प्रभाव जरूर हुंदा, तुहानूं याद होगा बीजेपी दी गवर्नमेंट हुंदी सी कदे यूपी दे विच, पर उह हुण इक तरह नाल हिस्ट्री हो चुकी आ ते ना ही उह बना सकदे ने। जिथे गल उदों बाद दिल्ली दी करिए, दिल्ली दे विच इहनां दी गवर्नमेंट हुंदी सी पर उत्थे तीजा फ्रंट आम आदमी पार्टी दे रूप विच उठ के आया। उदों बाद गल्लबात करिए राजस्थान ते आपां मध्य प्रदेश नूं छड्ड के महाराष्ट्र दे विच इक शिवसेना भी इक तरह दा थर्ड फ्रंट ही आ, शिवसेना इहनां नूं शिवसेना भी दो तीन धड़ियां दे विच वंडी हुई आ, ते मेरा हर इक बलां लै लईए अपनी गल्लबात सारीआं स्टेटां दे नाल ਤਾਂ ਕਾਹ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਜੀ ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਲਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸਿਲਸਿਲਾ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਉਮੰਗ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਰਸੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੇ ਸੰਗ ਪਰਦੇਸੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਜਿਉਣ ਦਾ ਦੇਸੀ ਸੰਗ, ਨਵੇਂ ਪੁਰਾਣੇ ਗਾਣੇ, ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮਨੋਰੰਜਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦਾ ਔਨ 에ਅਰ ਚੈਨਲ ਜੋ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਦਬੰਗ, ਸਭ ਰੰਗ ਸਭ ਰੰਗ ਸਭ ਰੰਗ 94.7 FM ਸਭ ਰੰਗ।